बात काले या गोरे की नहीं होती, बात काले या गोरे की नहीं होती, बात तो किस्मत की होती है। काजल काला होके भी आंखों में रहता है और पायल चांदी की होके भी पैरों में रहती है। ना कुछ पूछा ना कुछ मांगा, तूने दिल से दिया जो दिया। ना कुछ बोला ना कुछ तोला, मुस्कुरा के दिया जो दिया। तू ही धूप तू ही छाया, तू ही अपना पराया, और कुछ ना जानू बस इतना ही जानू, तुझ में रब दिखता है यारा, मैं क्या करूं। নিজের বোনটা ঘরের লক্ষ্মী, অন্যের বোনটা বেশ্যা। নিজের বোনটা কলিজার টুকরা আর অন্যের বোনটা মাল। নিজের বোনটার চরিত্র নিয়ে কেউ কথা বললে কলিজা ফাটে, আর অন্যের বোনটার চরিত্র নিয়ে খেলা করতে। विकास भाई आज ऐसा सुना जाए दिल पे लग जाए। अच्छा भाई तो सुन कि आज भी प्यार करता हूँ तुझसे, ये नहीं कि तेरे बाद कोई मिली नहीं। अरे मिली तो बहुत मेरी जान, के मिली तो बहुत मेरी जान, पर तू मुझे किसी भी चेहरे में दिखी नहीं। ए खुदा सुन ले मेरी दुआ, ए खुदा सुन ले मेरी दुआ, कोई नहीं चाहिए मुझे उसके सिवा। আচ্ছা, যারা রাস্তায় 1 টাকা 2 টাকা চায় তাদের ভিখারি বলে, আর যারা বিয়ে করতে এসে বাইক সোনা আলমারি চায় তাদের কি ভিআইপি ভিখারি বলে? হ্যালো দিয়া, আমি তোমাকে ছাড়া বাঁচবো না। তুমি যদি আমার না হও আমি হাত কেটে দেবো, ফাঁসি লাগিয়ে দেবো, না হলে আমি বিষ খেয়ে মরে যাবো। দেখো বড় হয়েছো, যেটা ভালো বোঝো। দিয়া আমি টুম্পার সাথে বসে বাদাম খাবো, আমার টালির ছাদে। अभी मुझ में कहीं बाकी थोड़ी सी है जिंदगी, कुछ ऐसी लगन इस लम्हे में है, ये लम्हा कहाँ था मेरा, अब है सामने। लड़कियां सिर्फ शादी करा के ससुराल भेजने के लिए नहीं होती, उनकी भी लाइफ है, उनके भी अरमान है। जितना हक हम लड़कों का है उतना ही उनका भी है। ए पगले तू क्यों रो रहा है, कि गम तो मुझको उठाना है जुदाई का, कि गम तो मुझको उठाना है जुदाई। सोनी बाबू, अपने हनीमून के लिए ग्रीस कैसा रहेगा? ग्रीस का क्या करना, सरसों के तेल में मजा आता है। अच्छा से हेडशॉट। तेरी मुस्कुराहटे है ताकत मेरी, मुझे कोई नहीं से उम्मीद। भाई सुन, हाँ तेरे लिए एक देर है। अच्छा, सामने ना लड़की बैठी हुई है, तेरे को उसके पास जाना है, उसका नंबर लेके आना है, ठीक है? अगर तू नंबर ले आया तो तू इसके सामने मुझे थप्पड़ मारियो, और नहीं लेके आया तो इसके सामने मैं तुझे थप्पड़ मारूंगा। ठीक है, जाऊँ? यस, अरे आप तो मेरे भाई के फ्रेंड हो ना? सॉरी, मुझे लगा मेरी फ्रेंड है। और भाई ले आया नंबर? सॉरी यार, मैं नंबर नहीं ला पाया। बहन तुझे पता है, आज ना मैंने राघव को एक डेर दिया। उसने ना सामने बैठी लड़की से नंबर लेके आना था और वो नहीं लेके आया। मैंने उसकी गर्लफ्रेंड के सामने थप्पड़ मारा उसको, मजा आ गया। भाई तुझे पता वो लड़की कौन थी? कौन? मैं थी वो लड़की। एक सच्चा दोस्त हमेशा अपने दोस्त की बहन को बहन ही मानेगा, जो दोस्त की बहन को बहन ना माने वो दोस्ती कैसा। भाई तू रो क्यों रहा है? तुझे उससे अच्छी लड़की मिल जाएगी। हाँ यार, अरे भाई जब दिल टूटता है तो हर कोई बोलता है तुझे उससे अच्छी लड़की मिल जाएगी, तुझे उससे अच्छी लड़की मिल जाएगी, पर कोई ये क्यों नहीं समझता कि मुझे उसी से मोहब्बत है। बाबा
তোমার দরবারে সব পাগলের খেলা, বাবা তোমার দরবারে সব পাগলের খেলা, হরেক রকম পাগল নিয়া মিলাইছো মেলা, হরেক রকম পাগল নিয়া মিলাইছো মেলা, হরেক রকম পাগল নিয়া মিলাইছো মেলা, বাবা তোমার দরবারে সব পাগলের খেলা। इश्क किया था सदा भी मैंने पाई, उठना पाऊंगा जीवन।